भाई आज ऑमलेट नहीं बनाऊंगा, आज तेल का ऑमलेट बनाऊंगा। बोलिए उस्ताद जी, क्या करना है? उसमें टाका मार। हे प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ। मेरा मुंह पे नहीं, इसमें मार, इसमें। सर जी इसमें तो दिखाई नहीं दे रहा है। ये दिखाई नहीं दे रहा तो ये दिखाई दे रहा है क्या? हाँ देखा जी। तो उसमें मार दे। भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? मार के